इसका क्या मतलब है, इसके समझिए, मतलब इसमें समझिएगा कि किसी भी स्थान पर, मान लीजिए कोई भी स्थान है और उस स्थान पर जो रेडान गैस है, रेडान की अगर मतलब मात्रा जो होती है, अगर रेडान गैस की मात्रा में अगर ज्यादा वृद्धि होती है तो भूकंप आने की संभावना ज्यादा होगी। ठीक, अगर रेडान गैस की मात्रा में वृद्धि जो कम है तो वहां पर भूकंप आने की संभावना जो होती है वो कम होती है। तो अब यहां से समझिएगा कि